हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम दीपक है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जैसे मेरे सीपीयू में 3 GB रैम है और मेरे कंप्यूटर में अभी शो कर रहा है 2 GB। मतलब 1 GB का जो रैम का स्लॉट है वो कुछ मिसिंग है, नहीं तो कुछ कचरे के कारण वो इसमें शो नहीं कर रहा है। इसके लिए अभी 2 GB बता रहा है। अभी मैं अपना सीपीयू ओपन करके आपको बताऊंगा कि आप उसको रैम को कैसे साफ़ करके वापस लगाने के बाद कैसे यहाँ पे 3 GB आता है। ये देखिए, अभी मैं थोड़ा पॉज कर रहा हूँ। सबसे पहले तो आपको कंप्यूटर शट डाउन करना है, फिर आपको अपना सीपीयू का कैबिनेट खोलना है। विद शट डाउन करने के बाद ही आपको ध्यान से कैबिनेट खोलना है। कंप्यूटर चालू रहेगा तो आपको कैबिनेट को हाथ नहीं लगाना है, इससे आपका रैम ख़राब भी हो सकता है। ये देखिए, मैं अपना पीसी लॉग ऑफ कर दिया, मतलब शट डाउन कर दिया। इसके लिए मैं मोबाइल थोड़ी देर के लिए वीडियो पॉज कर रहा हूँ। ये देखिए, ये मेरा कैबिनेट है और मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। ये देखिए, ओपन करने के बाद आप उधर साइड में देख सकते हैं रैम का 2 स्लॉट लगा हुआ है, 1 और 2। आपको इसमें जो 1 GB का स्लॉट है उसको निकालना है। ये देखिए, ये मेरा 1 GB का रैम है। ध्यान से देखिए, 1 GB लिखा हुआ है। आपको इसको रबड़ से इरेज करना है। क्या करेंगे, आपको इरेज करना है। ये वाला जो है पैटर्न, उसको इरेज करना है। आपके पास ऐसा रबड़ होना है और इससे आपको ये वाला इरेज करना है, और ऐसा मिटाना है। फिर आपको इरेज करने के बाद आपको जैसे आपने निकाले वैसे ही आपको इसको इंस्टॉल करना है पीसी के अंदर। ये देखिए, यहाँ पे है इसका स्लॉट, इसके अंदर रखना है। देखिए, लगाने के बाद आपको पीसी ऑन करना है। पीसी ऑन होने में थोड़ा टाइम लगता है, मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, पीसी चालू हो चुका है। चालू होने के बाद आपको सबसे पहले माई कंप्यूटर को राइट क्लिक करना है। सॉरी, माई कंप्यूटर पे राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टी ओपन करना है। प्रॉपर्टी ओपन करने के बाद फर्स्ट टाइम में तो नहीं हो पाया, तो सेकंड टाइम मैंने कंप्यूटर रीस्टार्ट किया तो उसमें देखिए, जो मेरा 2.44 था अभी 3 GB हो चुका है। 3 GB का रैम, और साथ में आप वो भी देख सकते हैं उसमें यूजेस कितना है। देखिए, 3 GB का रैम और 2.44 GB अभी यूज़ हो रहा है। थैंक यू फ्रेंड टू वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ लाइक एंड शेयर एंड कमेंट दिस